पूजा प्लास्टिक, आपकी रसोई का भरोसेमंद साथी। कंटेनर, मसाला बॉक्स, ट्रे, जग और भी बहुत कुछ। स्वास्थ्य के लिए सुरक्षित टिकाऊ क्वालिटी के साथ पूजा प्लास्टिक, किचन का परफेक्ट पार्टनर। छिंदवाड़ा के बहुचर्चित सिरप कांड में एसआईटी का एक्शन जारी है। 24 बच्चों की मौत के जिम्मेदार सिरप कांड में एसआईटी ने 11वीं गिरफ्तारी की। रविवार को रसेला मेडिकल के संचालक अनिल रसेला को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया गया। यहां से उसे जेल भेज दिया गया। इससे पहले तमिलनाडु से सप्लायर शैलेश पांड्या को पकड़ा गया था। मामले में रसेला मेडिकल का लाइसेंस पहले ही रद्द करके दुकान सील की जा चुकी है। अब आपको ग्राफिक्स के जरिए समझाते हैं कि कब सिरप कांड में अब तक किन की गिरफ्तारी हुई है। प्रवीण सोनी परासिया और रसेला मेडिकल के संचालक अनिल रसेला, शीसन फार्मा के मालिक गोविंद नाथन रंगराजन, शीसन फार्मा की केमिस्ट के माहेश्वरी, न्यू अपना फार्मा के मालिक राजेश सोनी, अपना फार्मा के केमिस्ट सौरभ जैन, श्री सन फार्मा के मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव यानी एमआर सतीश वर्मा, अपना फार्मा के प्रोप्राइटर ज्योति सोनी, आशीर्वाद मेडिकल के केमिस्ट अशोक मिश्रा, आशीर्वाद मेडिकल के प्रोप्राइटर अनिल मिश्रा, श्रीसन फार्मा के मेडिकल सप्लायर शैलेश पांड्या। ये सारे लोग हैं जिनकी गिरफ्तारी हुई है। हम आपको एक एक करके नाम दिखा रहे हैं। इस मामले में 11 गिरफ्तारी हुई है और कोई भी बचेगा नहीं जो मासूम के गुनहगार हैं। ये कमिटमेंट है सरकार का।